चिट्ठी अभी डालो। ठीक है। ये लो डालिया। ठीक है रुक जाओ, अभी मैं स्मृत के से निशाना लगाता हूँ। ये ले पप्पू ये चिट्ठी। अबे चुप जाओ। अबे स्मृत के पैर में क्या है? चलो बापू बस दारू पीने के लिए चले। अबे ये क्या है? ये मेरा नहीं हो सकता है, मैं यहाँ पर अकेला पप्पू नहीं हूँ। ठीक है, आज मैं तुम्हें दारू पीने के लिए नहीं जाने दूंगी। अरे कुत्ता। अबे ये कुत्ता नहीं है, तो हमें यहाँ पर से हिला तो सिखा देना। अरे अब हम क्या करें? चलो मेरे पास आ गया।